हेलो एवरीवन। एक्टिवा 6G, एक्टिवा 125 लोगों को साउंड प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा आ रही है। आइए आज बात करते हैं मेजर रीजंस ऑफ साउंड प्रॉब्लम एंड कॉज क्या क्या है साउंड प्रॉब्लम अराइज होने की। तो चलिए इस धमाकेदार वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे फर्स्ट मैं आपको दिखा दूं कि अगर आपका ये मड गार्ड लूज है तो आपको यहाँ से भी साउंड आती होगी। आपको क्या करना है चेक करने के लिए, आपको अपनी गाड़ी को सबसे पहले डबल स्टैंड में खड़ी कर लीजिए। डबल स्टैंड में खड़ी करने के बाद अब अपनी गाड़ी को स्टार्ट कीजिए। स्टार्ट करने के बाद आप इस मड गार्ड की तरफ देखिए। अगर ये मड गार्ड बहुत ज़्यादा वाइब्रेट कर रहा है यानी कि हिल रहा है अपनी जगह से, तो समझ लीजिए आपका जो मड गार्ड है बहुत ज़्यादा लूज है। क्योंकि गाड़ी जब स्टार्ट होती है तो पूरी गाड़ी में वाइब्रेशन जाता है। तो अगर जो पार्ट लूज होता है तो वो एक दूसरे के मेटल कॉन्ट्रैक्शन की वजह से वो पार्ट वाइब्रेट करता है। तो मड गार्ड, जो मेरा मड गार्ड था, वो भी बहुत ज़्यादा वाइब्रेट करता था। जैसे क्या होता है, आप जब गाड़ी स्टार्ट करते होंगे तो स्कूटी में बहुत ज़्यादा हाई आरपीएम आपको देखने के लिए मिलता होगा। एंड कुछ समय बाद 15 सेकंड बाद 20 सेकंड के बाद आपका जो आरपीएम है वो नॉर्मल हो जाता होगा। लेकिन आरपीएम नॉर्मल होने के बाद भी अगर ये मड गार्ड आपका वाइब्रेट करता है एंड अलग सी आवाज़, अलग सी टोन जो है पैदा होती है, तो ये आपका मड गार्ड बहुत ज़्यादा लूज है। इसको आप टाइट करवाइए। सेकंड पॉइंट आते हैं, वो है इसका रियर एक्सेसरीज। क्या होता है कि जो ये वाला अपना पार्ट है, ये वाला क्या होता है कि यहाँ से वो बहुत ज़्यादा लूज हो जाता है। इस साइड से लूज होने की वजह से ये मेटल के पार्ट्स हैं आपस में कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, जिसकी वजह से साउंड जो है अराइज होती है। आपको इसे ज़रूर से ज़रूर चेक करवाना है। थर्ड बात करते हैं, जो कि सबसे बड़ा कारण है, वो है इसका मेन स्टैंड। अब यहाँ पे समझने वाली बात यह है कि लोगों को इस मेन स्टैंड से समस्या क्यों आती है। अब देखिए, सबसे फर्स्ट रीज़न आपको यहाँ पे एक रबड़ की गास्केट दिख रही होगी, यानी कि रबड़ की आपको एक पैडिंग दिख रही होगी जो ये लगी हुई है। ये आपको नोटिस करना है कि आपके स्कूटर में ये जो रबड़ की पैडिंग है वो आपके डबल स्टैंड में लगी हुई है कि नहीं लगी हुई है। अगर लगी हुई है, वेल एंड गुड। अगर नहीं लगी है या फिर लगी हुई है, अगर घिस गई है, तो उसे चेंज करवाइए। चेंज करवाने के बाद आपको बहुत ज़्यादा मेजर डिफरेंस देखने के लिए मिलेगा अपनी साउंड प्रॉब्लम में। तो सबसे पहले इसे चेक कीजिए कि ये है कि नहीं। अगर है तो वेल एंड गुड, नहीं है तो इसे लगवाइए। सेकंड क्या करना है कि जब गाड़ी स्टार्ट होती है तो ये जो मेन स्टैंड है वो इंजन से टकराता है और वाइब्रेशन क्रिएट करता है। जैसे आपको बताया पहले ही कि दो मेटल पार्ट्स आपस में अगर कॉन्ट्रैक्ट करेंगे तो एक टोन अराइज होगी। तो उसी टोन को ये क्या करता है, कम करता है। ये जो आपका रबड़ पैडिंग है कम करता है। अच्छा, रबड़ पैडिंग लगने के बावजूद मेरी जो है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व हुई, तो अब क्या करना है, आपको सर्विस सेंटर जाना है एंड वहाँ के जो शोरूम में जो काम करते हैं, यानी कि जो वहाँ के जो काम करने वाले जो रहते हैं, तो उनको बोलना है कि आप स्टैंड को पूरा निकालिए। यानी कि वो स्टैंड पूरा ओपन करेंगे, पूरा स्टैंड आपका बाहर आ जाएगा। एंड इसकी अंदर की रॉड में पेचकस की हेल्प से आपको टोटल ऑल ग्रीसिंग करनी है। यानी कि इस रॉड के अंदर आपको मैं दिखा देता हूँ, ये जो रॉड आपकी गई हुई है एकदम अभी जैसे कि आपको लंबी लंबी रॉड देखने की मिल रही होगी, तो एक हॉरिजॉन्टल रॉड बीच से जाती है। आप शायद से अगर विजिबल हो तो आप देख लीजिए, एक हॉरिजॉन्टल रॉड जो है इसके बीच में जाती है। तो आपको उसके अंदर प्रॉपर्ली ग्रीसिंग करवानी है। जैसे ही आप प्रॉपर्ली ग्रीसिंग करवाएंगे, ग्रीसिंग करवाने के बाद आपको सारे जो पार्ट्स हैं उसे प्रॉपर्ली लगवा देना। यानी कि अगर कोई नट बोल्ट लूज है या फिर गिर चुका है तो नट बोल्ट भी आप रिप्लेस करवाइए, या फिर बोलिए कि आप दूसरे नट बोल्ट लगाइए, बिकॉज वो नट बोल्ट हो सकता है वर्क नहीं कर रहे हो, तो आपको उसमें नट बोल्ट भी नए लगवा देना है। इसे इतना करवाने के बाद आपको क्या करना है, फिर आपको गाड़ी को अपनी ड्राइव करना है। एंड ड्राइव करने के बाद सबसे पहले आपको क्या कीजिए, सेंटर स्टैंड में अपनी गाड़ी को खड़ा कीजिए एंड ड्राइव एंड देखिए कि आपके आरपीएम तेज होने के बाद आपको पहली वाली प्रॉब्लम सॉल्व हुई है कि नहीं। एंड सेंटर स्टैंड में खड़ी होने के बाद, क्योंकि क्या है, जब आपका सेंटर स्टैंड ओपन हो जाएगा तो ये जो है आपका प्रॉपर्ली वर्क कर रहा है कि नहीं। बिकॉज जब आप अपनी गाड़ी को सेंटर स्टैंड से उतारते हैं तो एक खच प्लस साउंड आनी चाहिए, एक सॉलिड साउंड आपको फील होनी चाहिए। तो आप पहले देखिए कि आपका जो इसका अलाइनमेंट है वो सही है कि नहीं। अगर अलाइनमेंट आपका प्रॉपर्ली हो चुका है तो आप अपनी गाड़ी को ड्राइव पे लेके जाइए। ये नहीं कि आप इकट्ठा एक प्लेन सरफेस में चला रहे हैं, नहीं,
थोड़ी सी ऊबड़ खाबड़ रास्ते में गाड़ी को चलाइए। ऊबड़ खाबड़ रास्ते में गाड़ी चलाने को ये होगा कि आपकी जो है आपस में बॉडी हिलेगी। जब आपकी बॉडी हिलेगी गाड़ी की तो पता चलेगा कि आवाज़ कहाँ से आ रही है। इसको पता करने के बाद आप अपनी गाड़ी को थोड़ा धीमे चलाइए। धीमे चला के साउंड को एब्जॉर्ब करने की कोशिश कीजिए, साउंड को सुनने की कोशिश कीजिए एक्चुअली साउंड आ कहाँ से। अगर फिर भी आपकी गाड़ी में साउंड आ रही है तो आपको क्या करना है, फिर बोलना है उनको कि हमारी गाड़ी की अभी भी जो है साउंड प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुई है। एंड इतना करवाने के बाद आप देखिएगा कि आपकी जो गाड़ी की जो साउंड प्रॉब्लम है वो 90% तक खत्म हो जाएगी। होप सो दिस वीडियो विल हेल्प यू अ लॉट। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग। लव यू ऑल गाइस।